तो नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करते हैं टीवीएस अपाचे आरटीआर की। तो इसमें क्या दिक्कत होने वाली है? इसमें दोस्तों वाइजर में आवाज़ आ रही है, तो आवाज़ को कैसे मिटाएं? तो वाइजर को खोलें। तो वाइजर में देख सकते हैं दोस्तों, ये रबड़ है, ये रबड़ यहाँ पर चिपका दें, इससे आवाज़ मिट जाएगी। दोस्तों, आपको ऐसी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको एक से बढ़कर एक वीडियो मिलने वाला है दोस्तों। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर वाइजर में जो मीटर केस के नीचे वहाँ पर एक दो रबड़ आती है, दो रबड़ लगा दें तो वाइजर में जो सनसनाहट की आवाज़ आती है और वो आवाज़ मिट जाएगी दोस्तों। ये अपाचे आरटीआर है 2V BS6 बाइक है, ये देख सकते हो। इसमें आवाज़ आने लग गई थी दोस्तों वाइजर में। इसको खोलें, इसको खोल कर यहाँ पर रबड़ सेट कर दें। ये देख सकते हो रबड़ लगी हुई होती है, कट जाती है। ये कटने के बाद आवाज़ें आने लग जाती है। तो इस प्रकार का रबड़ लें और दो रबड़ को सेट कर दें दोस्तों, आवाज़ मिट